तो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल अगेन। और आज एक नया संडे है और मैं वापस से निकला हूँ एक नई जगह एक्सप्लोर करने। तो आज मैं जहाँ जा रहा हूँ वहाँ वापस से हर बार की तरह मैं तो नेचर एक्सप्लोर करने ही जा रहा हूँ, लेकिन वहाँ के लैंडस्केप अब देखोगे तो हैरान हो जाओगे। तो ऐसे वीडियो का टाइटल पढ़ के आपको पता तो चल ही हुआ रहेगा कि मैं जा रहा हूँ अशोका वाटरफॉल एक्सप्लोर करने, जो विही गाँव में है। तो अभी मैं नीचे जा रहा हूँ अशोका वाटरफॉल देखने, जो विही गाँव में है। तो यहाँ से देख लो एक बार ऊपर से कैसे दिखता है। और मुझे वहाँ नीचे जाना है, बहुत दूर दिख रहा है। तो ऊपर से तो बहुत अच्छा दिख रहा था ये, अभी नीचे जाके देखते हैं और कितना बहुत अच्छा दिख रहा है। और विही गाँव अगर आपको आना है, ये वाटरफॉल आना है, तो आपका आना पड़ेगा नासिक हाईवे पे। जब कसारा घाट स्टार्ट होता है, तो कसारा घाट जैसे स्टार्ट होता है थोड़ा आगे जाके आपको वापस से वहाँ लेफ़्ट टर्न लेना पड़ेगा। रोड पे बोर्ड भी लिखा है अशोका वाटरफॉल करके। जैसे लास्ट टाइम मैंने बोला था कि भैया फ्रंट फेसिंग वाला व्लॉग भी करना है, तो मैंने वो स्टार्ट कर लिया है। और नीचे जाके ट्राई करूँगा एक अच्छा सा ड्रोन शॉट भी लूँ। यहाँ जगह तो दिख नहीं रही, लेकिन ट्राई करूँगा एटलीस्ट। अभी सीधा आपको मिलते हैं नीचे। तो ये सामने जो आप देख रहे हो ये स्विमिंग पूल है। ये नेचुरली बना हुआ स्विमिंग पूल है, जिसमें ऊपर से पानी बरस रहा है। और जैसे आप देख रहे हो कि लोग भी बहुत एंजॉय कर रहे हैं। और ये एक्चुअली ना मानसून में बहुत ही क्राउडेड प्लेस हो जाता है। मैं ऊपर पार्किंग के लिए भी जगह नहीं रहता अगर आप मानसून में आते हो तो फाइनली मैं यहाँ पहुँचा हूँ और मैं नीचे पानी में बैठा हूँ और ये दिखता है ऐसे। और इसका मैंने ड्रोन शॉट भी लिया है, तो आप इसी वीडियो में आगे जाके उसको देख सकते हो। कि आई होप कि आपको भी नज़ारा अच्छा लग रहा होगा।
तो ये अशोका वाटरफॉल देख के हमारा हो गया है और अभी हम लोग निकले हैं वैतरणी वाटर रिजर्व देखने। तो आई गेस यहाँ से वो 15 किलोमीटर होना चाहिए। और अभी टाइम हो गया है 4:30, शाम के 4:30 बजे हैं। और वैसे तो लेट तो हुआ है, लेकिन देखते हैं। अभी सोच के तो आया था कि वो भी कवर करेंगे। और ये था अशोका धबधबा। फाइनली यहाँ से निकलने का टाइम आ गया है, लेकिन यहाँ से निकल रहे हैं, घर नहीं जा रहे। हमको वापस से और एक अपर वैतरणी रिजर्वर देखना है। तो वहाँ जाने तक का रास्ता भी मैंने सुना है कि थोड़ा सा डेंजरस है, थोड़ा नैरो रोड है, एक साइड में खाई है। तो चलो वो भी रोड एक्सप्लोर करते हैं और आपको मिलते हैं डायरेक्टली वैतरणी वाटर रिजर्वर पे। यहाँ मैं आपको एक बार बताना चाहूँगा कि जैसे मैंने तानसा लेक भी जब गया था, तब वो टाइम पे जो मैंने मिस्टेक किया था, तो ये टाइम वो मैंने मिस्टेक नहीं किया। मुझे पता था कि वैतरणी वाटर रिजर्वर में आपको गेट पे एंट्री नहीं मिलेगा। तो फॉर्चुनेटली मेरा एक कांटेक्ट निकला जिससे मैंने बात किया, उसने मुझे अंदर जाने के लिए एंट्री दिला दी। वो भी बंदा मेरे साथ आया था उस जगह, और मैं अंदर गया। मैंने वीडियो रिकॉर्ड नहीं की है, क्योंकि देखो यार कैसे होता है कि ये जो गेट पे सिक्योरिटी होते हैं उनको भी थोड़ा रिस्ट्रिक्शन होता है, किसी को अलाउ नहीं होता। तो मुझे लकीली एंट्री मिला, मैं जाके आया। लेकिन मुझे किसी को परेशान नहीं करना है, क्योंकि कल जाके मेरा कोई वीडियो देखता है और किसी और को पता चलेगा कि सिक्योरिटी गार्ड बाहर वाले को अलाउ करते हैं एंट्री, तो वो सिक्योरिटी गार्ड या जो भी है उनको थोड़ा परेशानी हो सकती है, और वो मैं नहीं चाहता। लेकिन वहाँ की जगह एकदम एडवेंचरस लग सकती है आपको, वहाँ के लैंडस्केप तो बहुत ख़तरनाक है। अशोका वाटरफॉल, तो यहाँ मुझे पहले से आना था, आज ये भी अपना कवर हो गया। तो अभी यहाँ से निकलने का टाइम तो आ गया। आई होप कि आपको आज का व्लॉग भी अच्छा लगा रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट टाइम एक नई जगह, एक नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन हैव अ नाइस डे।